हरे राम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे राम हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम राम कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम राम कृष्ण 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 हरे हरे राम राम हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे राम राम हरे हरे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवा शांति गौर भक्त हरे कृष्ण हरे कृष्ण रोहित ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमो भगवते वासुदेवाय नमो भगवते वासुदेवाय ओम भगवते नारायणं नमस्कृत्यम् नरं चैव नरोत्तमम् देवीं सरस्वतीं व्यास ततो जयामुदीरयेत् अष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया
भागवते उत्तम श्लोके भवति हैष्टिके कर्मणे याधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फला हेतुर्भूर् मा ते संगोऽस्तु वक्रमणि Translation: You have a right to perform your prescribed duty, but you are not entitled to the fruits of action. Never consider yourself the cause of the result of your activities, and never be attached to not doing your duty. But there are three considerations here: prescribed duties, capricious work, and inaction. Prescribed duties are activities enjoined in terms of one's acquired modes of material nature. Capricious work means action without the sanction of authority, and inaction means not performing one's prescribed duties. The Lord advised that Arjuna not to be inactive, but that he perform his prescribed duty without being attached to the result. One who is attached to the result of his work is also the cause of action. Thus he is the enjoyer or sufferer of the result of such action. As far as prescribed duties are concerned, they can be fitted into three subdivisions, namely routine work, emergency work, and desired activity. Routine work performed as obligation in terms of the scriptural injunction without desire for results is action in the mode of goodness. Work with result becomes the cause of bondage. Therefore, such work is not auspicious. Everyone has his proprietary right in regard to prescribed duties, but should act without attachment to the result. Such disinterested obligatory duties doubtlessly lead one to the path of liberation. Arjuna was therefore advised by the Lord to fight as a matter of duty without attachment to the result. His non-participation in the battle is under the side of attachment. Such attachment never leads one to the path of salvation. Any attachment, positive or negative, is a cause for bondage. Inaction is sinful. Therefore, fighting as a matter of duty was the only auspicious path for salvation. Okay, thank you very much. Stop. A very beautiful verse today. Very important for all of us.
for everyone. हम लोग कल पढ़ रहे थे कि a great reservoir of water can solve all the purposes of different wells. हम लोग गांव में देखे हैं बहुत सारे कुआं होता है, कोई कुआं नहाने के लिए होता है, कोई कुआं होता है पानी पीने के लिए, कोई कुआं होता है कपड़े धोने के लिए। लेकिन नदी के अंदर जाएंगे तो कोई सब कुछ वहां होता है, वो पानी भी पीते हैं उसमें नहाते भी। क्यों? क्योंकि दैट वाटर इज फ्लोइंग कंटिन्यूअसली, स्टैग्नेंट नहीं है ना। तो इसलिए हमारा जो पर्पज ऑफ ऑल द वैदिक लिटरेचर्स, इफ समबडी अंडरस्टैंड्स, देन ऑल पर्पज ऑफ द वेदर्स इज फुलफिल्ड। कल हम बहुत अच्छी तरह से डिस्कस किए। तो पर्पज ऑफ वेद क्या है? टू लीड ए लाइफ इन सच ए वे दैट वी शुड बिकम सेल्फ रियलाइज्ड। तो सेल्फ रियलाइजेशन होने के लिए कृष्ण यहाँ आगे से धीरे धीरे इंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, अर्जुन को यहाँ बता रहे हैं ब्रीफली कि कर्म कैसे करने चाहिए। सेल्फ रियलाइजेशन का ये दिस इज द पाथ फॉर सेल्फ रियलाइजेशन। और सेल्फ रियलाइजेशन क्या है, हम लोग कल डिस्कस कर रहे थे, ये डिस्कशन knowing the supreme personality of Godhead Krishna and the relationship of ours with Krishna, relationship of all the jivas with Lord Krishna. We cannot know the relationship of others with Krishna, but we should endeavor to know our relationship with Krishna, that is our constitutional position, and through which we can actually fulfill all the purpose of the Vedic literature. तो यहाँ पे कृष्ण बता रहे हैं कि हम लोग को क्या करना चाहिए। अर्जुन को भी वो ये कह रहे, इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि ये बहुत पॉपुलर वर्स है और मोस्ट ऑफ द पीपल दे कोट दिस व्हेन वी विल टॉक अबाउट भगवद गीता विथ अदर्स, दे विल स्पीक दिस। बट स्पीकिंग दिस एंड वर्किंग इन ए डिफरेंट वे इज ए वेरी डिफिकल्ट थिंग, बिकॉज हम लोग भूलते कुछ है करते कुछ है ना। वैसे ही कृष्ण यहाँ जो बता रहे हैं, इफ यू फॉलो इट प्रॉपरली एंड फॉलोइंग कृष्णस वर्ड इज नॉट वेरी इजी, वेरी डिफिकल्ट। तो कृष्ण यहाँ बोल रहे हैं, कर्माण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। तो हम लोगों को प्रिस्क्राइब ड्यूटी करनी चाहिए, लेकिन कैसे करनी चाहिए? फल की अपेक्षा ना करके, फल के जो रिजल्ट होता है उसमें हमारा अधिकार को ना जताते हुए, ना कभी फल की आशा करते हुए, देन बोलना, नेवर कंसिडर योर सेल्फ द कॉज ऑफ द रिजल्ट ऑफ योर एक्टिविटीज एंड नेवर बी अटैच टू नॉट डूइंग योर ड्यूटी। बड़ा कंट्राडिक्टरी स्टेटमेंट दे रहे हैं कृष्ण यहाँ। कृष्ण बोल रहे हैं कि आप कभी ये मत सोचो कि आप कुछ काम का जो रिजल्ट है कर्म फल के कारण हो, और ना भी कभी अपना कर्म ना करने के लिए अटैचमेंट को और मत बढ़ाओ।
बहुत कंट्रेडिक्टरी है। कंट्रेडिक्टरी है क्या, हम लोग नॉर्मल सेंस में देखेंगे कर्म फल के बिना हम लोग कर्म नहीं कर सकते हैं। दिस इज वेरी सिंपल। अगर कर्म फल हमको नहीं चाहिए, हमारे स्टूडेंट लोग बोलेंगे हमको तो मार्क्स चाहिए, ज्यादा पढ़ाई करना है, इसलिए आजकल की पढ़ाई ऐसे ही होता है। स्टूडेंट इसलिए क्लासरूम में आते हैं ताकि अच्छा ग्रेड्स मिल जाए, अच्छा सीपीआई मिल जाए। तो अगर इस पर्पस से आ रहे हैं तो क्लास आएंगे, नहीं तो नहीं। नहीं कौन आता है, कौन पूछता है आजकल। नहीं, इसलिए हम लोग ये कैसे कर्म कर सकते हैं कि हम, कृष्णा बोले यू आर नॉट एंटाइटल्ड टू द फ्रूट्स ऑफ द एक्शन। आप कर्म फल के लिए भी एंटाइटल नहीं है, और आप जो है जो कर्म फल का जो भी रिजल्ट आएगा उसका कॉज भी नहीं है। नहीं सोचना चाहिए कि मैं आई एम द कॉज ऑफ दिस। Never be attached to not doing your duty. तो लोग सोचेंगे अगर ठीक है, अगर कर्म फल में ऐसा नहीं करना है, कर्म फल कर्म का काज हम नहीं है, तो फिर हम कर्म ही नहीं करेंगे, बैठे रहेंगे, कुछ नहीं करेंगे। लेकिन प्रभुपाद एक्सप्लेन कर रहे हैं, इनएक्शन इज मोर डेंजरस। क्यों है डेंजरस है, मैं पढ़ रहा था प्रभुपाद के एक लेक्चर में, वो बता रहे हैं कि वी आर कॉन्शियस बीइंग। हम लोगों का कॉन्शियस बीइंग मतलब क्या है, सोल इज नॉट इनएक्टिव, सोल इज एक्टिव। वी आर सोल, वी आर ऑल आर सोल एंड वी ऑल आर एक्टिव, वेरी एक्टिव। हम लोगों को कभी और सोल कभी इनएक्टिव हो ही नहीं सकता है। देयरफॉर बीइंग कॉन्शियस, बिकॉज वी आर कॉन्शियस बीइंग सो वी कैन नॉट रिमेन इनएक्टिव। हम लोग कभी इनएक्टिव स्टेट में रह ही नहीं सकते, हमेशा एक्टिव स्टेट में रहते हैं। और वो एक्टिवनेस, इफ दैट एक्टिवनेस इज नॉट बीइंग यूटिलाइज्ड फॉर spiritual progress or for spiritual activity or for again for conscious activities, then it will involve in which is not conscious, it will involve in various material activities. जैसे हम लोग सोचेंगे अभी अगर हम भगवद गीता नहीं पढ़ते तो क्या करते, रूम पे बैठ के मोबाइल में व्हाट्सएप देखते, नहीं तो फेसबुक इंस्टाग्राम, नहीं तो वो क्या क्या आ गया सब, नहीं तो कुछ वीडियो यूट्यूब में, ऐसे ही देखते रहते और हमारा टाइम चला जाता। फिर जाके ब्रेकफास्ट करते, नहीं तो कोई दोस्त आता उससे गप्पा करते, गपशप करते। तो इसलिए हम लोग कभी इनएक्टिव स्टेट में रह ही नहीं सकते। इवन आप स्थिर होकर एक रूम पे भी बैठ जाए, आजकल तो संभव नहीं है कोई एक जगह पे बैठ के स्थिर चित्त में किसी को ध्यान करना, आजकल संभव नहीं है। ये कलयुग का प्रभाव है, दिस इज नॉट पॉसिबल एट ऑल। हमेशा डिस्टर्बेंस, और उस डिस्टर्ब्ड कंडीशन में हम लोग इनएक्टिव तो हो ही नहीं सकते हैं, इनएक्टिव तो हो ही नहीं सकते हैं, क्योंकि हम लोग कॉन्शियस बीइंग हैं, हम लोग एक्टिव रहना है। तो एक्टिवनेस कैसे रहेंगे, इफ विल नॉट यूटिलाइज्ड आवर एक्टिवनेस फॉर द एक्टिविटी ऑफ आवर स्पिरिचुअल प्रोग्रेस, देन इट विल बी एंगेज्ड इन फर्दर डिग्रेडेशन, बिकॉज इट विल एंगेज इन मेटीरियल एक्टिविटीज। तो इसलिए प्रभुपाद यहाँ पे भी एक्सप्लेन कर रहे हैं कि
जो भी हमारा हम लोगों को अभी शरीर मिला है और जिस मोड में हम लोग हैं, हम लोग डिफरेंट मोड्स में काम करते हैं, मोड ऑफ पैशन, मोड ऑफ इग्नोरेंस, मोड ऑफ गुडनेस, सत्व गुण, रजोगुण और तमोगुण। जो भी जिस पोजीशन में है, जिस स्थिति में है, वो प्रिस्क्राइब ड्यूटी को करनी चाहिए, और करनी चाहिए तो कैसे करनी चाहिए वो यहाँ कृष्ण बता रहे हैं। कैसे करनी चाहिए? We have to perform the duty when we understand that whatever activity we are doing, if it is not meant for satisfaction of Lord Krishna, then it's very difficult. तो इसलिए हमारा, अगर हम कोई भी कर्म में लिप्त हैं, mode of passion में, mode of ignorance में, हमारे कर्म फल को हमेशा नहीं सोचनी चाहिए कि मेरे लिए ही हुआ कर्म फल। उस दिन भी हम लोग डिस्कस कर रहे थे, कोई भी यहाँ चीज हो रहा है, कोई भी काम हो रहा है संसार में, इट इज बिकॉज ऑफ द थ्री मोड्स ऑफ द मेटेरियल नेचर, वी आर नॉट द डूयर। तो हम लोग जब डूयर नहीं है तो हम लोग कैसे हमारा अधिकार जता सकते हैं कि ये मेरा कर्म फल है और मैं इसको मैं भोगूं, दिस इज माइन एंड आई शुड एंजॉय इट। वी आर नॉट द एंजॉयर, देयरफॉर वी मस्ट फर्स्ट अंडरस्टैंड दैट वेदर वी आर एंजॉयर ऑफ एनीथिंग एल्स, एनी फ्रूट्स ऑफ आवर एक्टिविटी व्हिच इज कमिंग आउट, वी आर नॉट द एंजॉयर। सिंपल, वेरी सिंपल, because we are not doing any activity, all the activities are being carried out by three modes of material nature. तो यहाँ पे ये नहीं कि हम लोग inactive है, inactive नहीं है, हम लोग active है। We desire and then three modes of material nature acts on us, then we involve in that activity. Activity, how to perform that activity is Prabhupada is explaining here. As far as prescribed duties are concerned, they can be fitted into three subdivisions, namely routine work, emergency work. पहले तो explain कर रहे हैं, prescribed duty, capricious work and inaction. तो मैं हम लोग अभी डिस्कस किए, इन एक्शन में रहना ही सबसे गलत बात है, क्योंकि इन एक्शन में कोई रह ही नहीं सकता है। बीइंग कॉन्शियस, वी कैन नॉट रिमेन इन एक्शन। तो फिर प्रभुपाद बता रहे हैं कि एज फार एज प्रिस्क्राइब ड्यूटीज आर कंसर्न्ड, दे कैन बी फिटेड इनटू थ्री सब डिविजन्स, namely routine work, emergency work and desired activities. Routine work performed as an obligation in terms of the scriptural injunctions without desire for results is action in mode of goodness. तो हम लोगों का जो ये activity हम लोग कर रहे हैं daily, भगवद गीता का पठन, भगवद गीता का discussion, इसमें daily हम regularly कर रहे हैं, तो ये mode of goodness में है, it is in mode of goodness. Okay. Then routine work performed as an obligation in terms of scriptural injunctions without desire for results is action in the mode of goodness. Work with results becomes the cause of bondage. Therefore such work is not auspicious. When we think we are the cause of this work, this activity, and कोई result अच्छा आ जाए तो हम बोलेंगे ये मेरे लिए ही आया, मेरे मैं किया इसीलिए आया अच्छा काम। अगर कोई बुरा हो गया result तो हम बोलेंगे अरे अरे वो कर दिया था ये गलत, वो कर दिया गलत यहाँ पे, इसीलिए ठीक नहीं हुआ काम, ठीक ये result नहीं आया।
जब अच्छा रिजल्ट आता है हम लोग क्रेडिट लेने के लिए रेडी, वी टेक ऑल द क्रेडिट, बट व्हेन बुरा हो गया खराब हो गया तो हम दूसरों को दे देते हैं, दोषी दोषी ठहराते हैं। इसलिए एक अच्छा लीडर का क्वालिटी क्या होता है, एक अच्छा लीडर का क्वालिटी ही होता है कि हमेशा वो सामने रहे, कोई भी खराब चीज हो, अगर कोई बुरा रिजल्ट आया, खराब रिजल्ट आया, तो उसको खुद अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी मानना चाहिए कि मेरे वजह से ये गलती हुआ। अगर कोई अच्छा रिजल्ट आया तो दूसरों को क्रेडिट देना चाहिए, दूसरे लोग ही उसे बोलना चाहिए कि मेरा टीम जो है ये काम किया है, उनके लिए ही ये हुआ है। और फाइनली वी शुड गिव क्रेडिट टू कृष्णा। तो इसलिए हम लोगों को ये ऑब्लिगेशन हम लोगों को हमारे हमारे पास हमेशा रहना चाहिए। Everyone has his proprietary right in regard of the prescribed duties, but should act without attachment to the result. हम लोगों को हमारा prescribed duty करनी चाहिए, but without attachment to the result. जब ये हम लोग धीरे धीरे अपने लाइफ में प्रैक्टिस करेंगे, then we'll be free from all anxieties. कोई एंग्जाइटी नहीं रहेगी। तो ये प्रैक्टिस करने के लिए हम लोगों को कृष्ण भावनामृत का जो जितने भी स्टेप्स हैं, जितने भी हम लोगों का जितना हम लोगों को दिया गया है, गिवन द इंस्ट्रक्शंस बाय आवर आचार्यज, बाय आवर गुरु परंपरा, हम लोगों को उसको फॉलो करनी है। अगर ये चार चीज हम लोग फॉलो करेंगे अपने लाइफ में, क्या है ए बी सी डी, देन हम लोग ग्रेजुअली विल बिकम फ्री फ्रॉम ऑल एंग्जाइटीज। ए मीन्स एसोसिएशन, वी मस्ट एसोसिएट विद गुड पीपल, ऑल द साधुज, द सन्यासीज, वैष्णवज, एंड वी मस्ट एसोसिएट, वी मस्ट रीड द बुक्स, स्पेशली बी फॉर बुक रीडिंग, वी मस्ट रीड द बुक्स ऑफ श्रील प्रभुपाद, which is giving us path every day we are reading and discussing. And whatever we are reading and discussing, it must be in our contemplation. And accordingly, we should work. When you are working in our daily life, we must work based on the Bhagavad Gita's instruction, whatever Krishna has instructed to us. That is very, very important. And then see, for chanting Hare Krishna Maha Mantra, which is very, very important to purify our consciousness, because our consciousness is degraded in this material platform. हम लोगों का जो शरीर प्राप्त हुआ है, हम लोगों को different, it is a combination of different modes of material nature with the manifestation of different modes of material nature. और जिस शरीर में हम लोग हैं उस शरीर में रहें और इस हरे कृष्ण महामंत्र का जप का हम लोगों को प्रैक्टिस करनी चाहिए। दैट इज वेरी वेरी इम्पोर्टेंट। देन डाइट, डी फॉर डाइट, हम लोगों का जो डाइट है, डाइट प्रॉपर होना चाहिए। इट शुड बी इन द मूड ऑफ गुडनेस ऑलवेज। इफ वी कैनॉट गो टू शुद्ध सत्व, एटलीस्ट इट शुड बी mode of goodness. Mode of goodness means no tamasic, no tamasic bhojan or mode of goodness, mode of passion and mode of ignorance में जितने भोजन है उसका त्याग करना। Mode of ignorance में हम लोग जानते हैं क्या क्या भोजन है। Mode of ignorance में all non-vegetarian items which is not meant for us. They are called ignorant foods, because हम लोग अगर कोई मुर्दा को खा रहे हैं, that becomes ignorance.
मुर्दा खाना हमारे लिए मेंट नहीं है, एक मनुष्य के लिए, मनुष्य समाज के लिए नहीं है। मुर्दा खाना तो उनके लिए है, किन के लिए? इवन टाइगर लायन भी मुर्दा नहीं खाते हैं। अगर कोई मर के पूरा पड़ा होगा कोई जानवर, वो खाते नहीं। हाँ, तो मुर्दा तो उनके लिए, किन के लिए है? जो कीड़े मकोड़े होते हैं और जो वर्म्स होते हैं, नहीं तो वो क्या नाम उनका, द काइट्स, उन लोगों के लिए होता है। तो इसीलिए हम लोग को मोड ऑफ इग्नोरेंट में कोई भी फूड को एक्सेप्ट करने नहीं चाहिए। और मोड ऑफ पैशन, मोड ऑफ पैशन फूड में क्या आता है? ज्यादा मसालादार स्पाइसी फूड, जिसमें प्याज लहसुन यूज करके स्पाइसी फूड्स, मोड ऑफ पैशन में आता है। और मोड ऑफ गुडनेस का फूड जो होता है, फ्रूट्स, रूट्स और हमारा दूध ना, मिल्क, ऑल दीज आर इन मोड ऑफ गुडनेस। अगर मोड ऑफ गुडनेस से ऊपर हम लोग लेना चाहते हैं, तो वी शुड ऑफर इट टू कृष्णा एवरी डे एंड वी शुड टेक, दैट बिकम्स प्रसाद विच इज बियॉन्ड दिस थ्री मोड्स ऑफ मेटेरियल नेचर। इसलिए हम लोगों को ये तीन चार चीज हम लोगों को प्रैक्टिस करनी चाहिए अपने लाइफ में। देखो प्रभुपाद यहाँ पे बता रहे हैं अर्जुन को कि आपको फाइटिंग करना है, लेकिन कैसे फाइटिंग करना है? फाइटिंग आपका ऐसे होनी चाहिए कि आपको ये नहीं सोचनी चाहिए कि रिजल्ट क्या आएगा, और वो रिजल्ट जो आएगा वो मेरे लिए आएगा, वो नहीं, मेरे वजह से ही आया नहीं। और आपको इनएक्शन भी शो करना भी, दैट इज ऑल्सो इनऑस्पिशियस। अगर आप इनएक्टिव होकर चले जाएंगे इस युद्ध क्षेत्र छोड़कर, वो भी आपके लिए हितकारक नहीं है। इसलिए संसार में हम लोग सब लोग फाइटिंग कर रहे हैं ना। किससे फाइटिंग कर रहे हैं? हमारे पड़ोसी से नहीं कर रहे हैं, या हमारे कोई दुश्मन नहीं, हमारे दुश्मन हमारे अंदर ही बैठा है। When our consciousness becomes degraded, our senses and mind, they become our enemy. Therefore, we need to purify our consciousness. हम लोगों को अपना चेतना को जितना हो सके एलिवेट करने चाहिए। इसलिए कृष्ण भावनामृत आंदोलन जो कृष्ण जो प्रभुपाद किए थे पूरा पृथ्वी भर, ये शुरू हुआ था चैतन्य महाप्रभु से, और उसके बाद बहुत आचार्यों ने प्रयास किया सारे विश्व में प्रचार करने के लिए। फिर प्रभुपाद इसको सारे विश्व में लेकर प्रचार शुरू किए। तो इस आंदोलन का मुख्य मेन ऑब्जेक्टिव यही है, मेन ऑब्जेक्टिव है टू क्योर द डिजीज ऑफ मेटेरियलिज्म। हम लोग भव रोग से पीड़ित हैं, और उस भव रोग से मुक्ति प्राप्त कराने के लिए प्रभुपाद यह आंदोलन छेड़े थे। इसलिए उस रोग से प्राप्त मुक्ति के लिए हम लोगों को प्रॉपर डाइट और प्रॉपर मेडिसिन लेना है। और वो मेडिसिन क्या है? चैंटिंग रेगुलरली हरे कृष्ण महामंत्र। और प्रॉपर डाइट क्या है? टेकिंग द प्रसादम। इससे हम लोग भव रोग से मुक्त हो सकते हैं। बाकी हम लोगों को जितना साधु संग, जितना बुक रीडिंग का प्रयास मिलेगा, उससे हम लोग ज्यादा से ज्यादा एलिवेट हो सकते हैं। ओके, थैंक यू वेरी मच। हरे कृष्णा। जो यू शुड वेलकम अरविंद चौधरी। हरे कृष्णा अरविंद जी। हरे कृष्णा, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग। कैन यू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ अरविंद जी? जी, माय नेम अरविंद चौधरी। मैं फर्स्ट टाइम भोपाल चौधरी। आई लिव इन हॉट वाटर एंड रामपुर नॉर्थ। माय माय भोपाल सोसाइटी। एंड यू आर वर्किंग व्हेयर? समवेयर कार सोसाइटी, कार डेफोर डेकोसर। सो हु इनवाइटेड यू हियर टू डे टुडेस प्रोग्राम? I am very interested
Satish Chaudhary. Thank you very much. Satish Prabhu. Thank you, Arvind ji. And he's my elder brother. Sorry, Satish Prabhu. He's my elder brother. Okay, elder brother. Okay. Yeah. Okay, very nice. Thank you. Very interested to join. Thank you, Arvindji. Thank you very much. So, you are welcome to this Bhagavad Gita class. Please join every day. Sir, ask my own question, sir. One question, sir. आपने बताया सर कि हम लोगों को चार चीज को फॉलो करना चाहिए श्री कृष्णा में, ये चार चीज सर मैं नहीं समझ पाया। पहले बताया ए फॉर एसोसिएशन। एसोसिएशन जैसे यहाँ पे हम लोग बैठ के भगवद गीता का चर्चा कर रहे हैं, तो ये एक संघ है, एसोसिएशन है, साधु संघ। ठीक है, तो इसलिए हम लोग साधु संघ में रहने के लिए ये करना चाहिए, प्रयास करना चाहिए ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि आजकल मिलता नहीं साधु संघ, सही साधु संघ सही ढंग से मिलता नहीं किसी को। ठीक है, तो ये एसोसिएशन बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे लाइफ में। और बी फॉर बुक रीडिंग, तो हम लोगों को जो प्रभुपाद बुक्स दिए हैं वो गुरु परंपरा माध्यम से आया है भगवान कृष्ण से, और वही बुक्स को हम लोगों को पढ़ने चाहिए। वो बुक्स हमारे प्रभु जी दे सकते हैं, आत्माराम प्रभु, नहीं तो सतीश प्रभु, नहीं तो अगर मैं आऊंगा आपको दूंगा। आप वहीं रहते हैं, अरारिया में रहते हैं? तो ये अरारिया के पास है कि दूर है? तो हमारे ये प्रभु जी भी दे सकते हैं आपको बुक्स, प्रभुपाद के बुक्स। और सी फॉर चैंटिंग, चैंटिंग ऑफ हरे कृष्ण महामंत्र, विच इज सी फॉर चैंटिंग ऑफ हरे कृष्ण महामंत्र, चैंटिंग चैंटिंग, हाँ चैंटिंग ऑफ हरे कृष्ण महामंत्र। हम लोग डेली यहाँ पे चैंटिंग करते हैं रेगुलरली, आप भी ज्वाइन कीजिए 7:45 को, 7:45 से 8 o'clock हम लोग चैंटिंग करते हैं, उसके बाद भगवत गीता पढ़ते हैं। ठीक है, चैंटिंग। उसके बाद डी फॉर डाइट, डाइट मैंने बताया कैसी डाइट, भोजन मोड ऑफ गुडनेस में होनी चाहिए हमारा भोजन। ठीक है, हम लोग धीरे धीरे करेंगे, आप डेली ज्वाइन कीजिए जी। अरविंद और भजन कीर्तन करता हूँ सर, और ये आपने जो बताया कि मुर्दा खाना संस्कृति में हमारी नहीं है, जैसे टाइगर जो है, टाइगर भी मुर्दा तो नहीं खाता है, वो भी अपना पशु होकर अपना जानता है कि मेरा क्या भोजन है, लेकिन मनुष्य को नहीं मालूम है कि मेरा भोजन क्या है, अपनी संस्कृति को भूल गया है और कुछ भी खा लेता है, जिसके कारण उसकी विकृति चेंज हो जाती है, उसका विचार चेंज हो जाता है। ये बहुत अच्छा लगा सर, और ये भी बहुत अच्छा लगा कि हमें आप मुझे मुझे अपने लिए लड़ाई नहीं करना चाहिए, अपने अंदर जो बुराइयां हैं उसकी लड़ना चाहिए, उस बुराइयों को दूर करने के लिए, सेक्स को दूर करने के लिए लड़ना चाहिए। और ऐसा कि हम अपने प्रोसेस लग रहे हैं, ये जो बता रहे हैं ये बहुत अच्छा लग रहा है। और अगर हम लोग को हरे कृष्ण का महामंत्र का जाप करना चाहिए, रेगुलरली ज्वाइन कीजिए। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। तो हम लोग सब लोग अभी डिस्कस करेंगे, मैं थोड़ा बताया, फिर हमारे आत्माराम प्रभु विल स्पीक नाउ। आत्माराम प्रभु को जानते हैं आप अरविंद जी? आत्माराम प्रभु को नहीं जानता। ये प्रिंसिपल है आपके वहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज में, जहाँ पे सतीश जी रहते हैं। सतीश जी के साथ
जरूर आराम कर सर, जरूर आराम कर सर। ग्लोबल लाइफ से तो हम लोग सर। हाँ जय सर जी सर, वी विल लिसन ओनली सर। हरे कृष्ण। आज भगवान बता रहे हैं गीता उपदेश के अंदर जो है युद्ध भूमि में अर्जुन को ये बता रहे हैं और अर्जुन के माध्यम से पूरे संसार को बता रहे हैं कि जो आज श्लोक पढ़ा गया कि कर्मण्य वाधिका रस्ते मा फलेषु कदाचन, तो वहां पर प्रभु जी जो है बताया जा रहा है कि अर्जुन को बताया जा रहा है कि तुम युद्ध करो। उस समय उसका जो कर्तव्य था वो है युद्ध करना और फल की चिंता मत करो कि सारे लोग मारे जाएंगे, क्या होगा, तुम युद्ध जीतोगे या हार जाओगे। दो ही चीज होगा, तुम युद्ध जीतोगे या तुम मर जाओगे। तो ये फल की चिंता के कारण ही अर्जुन युद्ध नहीं कर पा रहा था। वो कह रहा था कि अगर मैं युद्ध जीत भी जाऊंगा तो मेरे सारे सगे संबंधी मर जाएंगे और दूसरा ऑप्शन है कि मैं खुद ही मर जाऊंगा, तो युद्ध करके फायदा क्या है। तो ये फायदा घाटा जब हम सोचने लगते हैं तो कोई भी अच्छा काम करने से पहले ही काम को रोक देते हैं। जैसा कि अर्जुन कर रहा था कि उसका कर्तव्य था, क्षत्रिय का कर्तव्य था कि दूसरों को रक्षा करना, धर्म की स्थापना के लिए युद्ध करना। तो वो जो है युद्ध का परिणाम सोच के युद्ध नहीं कर रहा था। तो यहाँ पर जैसे किसी लोगों को समझाते भी हैं कि कभी तो ये श्लोक बड़ा फेमस है, बहुत फेमस श्लोक है और कहीं भी जाइए तो वो कहेंगे अरे आप कृष्ण वाले आ गए, इस्कॉन वाले, वो तो कहते हैं कि आप कर्म करिए, फल की चिंता ही नहीं करिए। और ऐसा कोई कर्म ही नहीं होगा कि जो फल की चिंता के बिना हो, क्योंकि आजकल जो भी हम कर्म करते हैं पहले सोचते हैं कि ये करने से क्या होगा, तभी हम करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो मगर ये बहुत ही क्षणिक सोच है, छोटा सोच है। अगर हमको पहले सोचना है कि अगर हम कोई काम करने के पहले ही सोच ले कि ये काम हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा या उसका फल क्या होगा, तभी हम वो काम करें। जैसे आम जीवन में भी, जैसे आप कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, हमको पता नहीं है उस बिजनेस में क्या लाभ ही होगा या हानि होगा। कभी होता है कि लाभ भी हो जाता है, हानि भी हो जाता है। अगर यही सोचकर अगर आप बिजनेस करेंगे ही नहीं तो फिर तो नहीं हो पाएगा, कुछ नहीं होगा। तो कहने का क्या तात्पर्य है कि फल हमारे कंट्रोल में नहीं है। कभी कभी क्या होता है कि कर्म, हम समाज में देखा गया है कि बहुत लोग, कुछ लोग बहुत अच्छे काम करते हैं और उसको उसको ही उसके साथ ही और गलत हो जाता है। कभी कभी ऐसा भी लोग एग्जांपल देते हैं कि प्रभु जी मैं तो सत्संग भजन में रहता हूँ हमेशा और अच्छा काम करता हूँ और मेरे साथ ही गलत हो जाता है। और जो है जो लोग बुरा काम कर रहे हैं वो बहुत एकदम आगे बढ़ रहे हैं। तो कहने का क्या तात्पर्य है, कर्म केवल अभी आज का कर्म नहीं है हमारा। जो हम निरंतर कर्म करते जा रहे हैं, जो इस जीवन में जन्म लेने के बाद अभी तक कर्म किए हैं, और कुछ कर्म हमारा जो है पुराना कर्म भी होता है। कई बार लोग जो होता है कि देखते हैं कि हम बिजनेस स्टार्ट किए और हमारा बिजनेस में जो है 2 गुना 3 गुना तरक्की हो रहा है और किसी को क्या हुआ कि वो बिजनेस स्टार्ट किया और उसके दुकान में जो है कि आग लग गई। अब वो जो आग लगना था वो उसके कर्म में नहीं था, उसने नहीं किया वो काम, वो जो आग लगना था वो उसके इसमें नहीं था। अभी कितने ही कोरोना से कितने ही लोग मर गए, क्या किसी कोई सोचा था कि हम कोरोना में इतने लोग मर जाएंगे। तो ये सब कर्म है, कर्म का फल है। तो कहने का क्या तात्पर्य है कि ऐसा भी नहीं करना है कि ये परिणाम के बारे में इतना सोचना है कि हम कर्म ही करना छोड़ दें, क्योंकि आदमी कुछ तो करेगा। गीता में बताया गया है कि तुम कुछ तो करोगे, या तो तुम जो है कि युद्ध करोगे या चले जाओगे। युद्ध करोगे तो तुम एक क्षत्रिय के भांति, अगर मर भी जाओगे तो तुम्हारा जो है कि नाम
हमेशा रहेगा कि तुमने धर्म की जो है स्थापना के लिए युद्ध किया और युद्ध करते करते मर गए, और अगर तुम जो है जीत जाओगे तो इस राज्य को भोगोगे, पूरा साम्राज्य सब तुम्हारे नाम को जानते हैं। तो ये जो है इस तरह की जो लड़ाई है हर व्यक्ति के जीवन में प्रतिदिन चलता रहता है, और हर आदमी पहले स्वयं अपने अंदर से जीतता है, अंदर के जो चीज है उससे लड़ता है। हम सक्षम अपने आप को करते हैं कि नहीं हमें ये काम करना है, तो पहले दृढ़ निश्चय होना पड़ता है कोई भी काम करने के लिए। तो प्रभु जी ने बहुत अच्छा समझाया कि पहले हमारी जो लड़ाई है वो हमारे अंदर में ही है, अगर हम सोचेंगे ही नहीं कि हम ये कर सकते हैं और बिना उसके सोचे ही अपना कर्म करना ही छोड़ देंगे तो कभी भी नहीं होगा। एक एग्जाम्पल है, कल मेरे पास एक स्टूडेंट आया, वो एडमिशन लिया इसी बार और आके कह रहा है कि सर मैं पढ़ाई नहीं कर पाऊंगा, तो मैं एडमिशन कैंसिल करवा रहा हूँ, सर मेरा एडमिशन कैंसिल कर दीजिए। तो जब भी एडमिशन होता है तो मेरा साइन होता है, कैंसिल होता है तो मेरा साइन होता है। हम उसको समझाए कि क्या कारण है तो तुमको लग रहा है कि तुम नहीं पढ़ पाएगा, तो कह रहा है कि सर हमको समझ में नहीं आ रहा है, हम हिंदी मीडियम स्कूल से हैं। तो हम उसको एग्जाम्पल दिए कि मैं भी हिंदी मीडियम स्कूल में पढ़ा हूँ, और बहुत ही मतलब छोटा स्कूल था, हिंदी मीडियम में स्कूल में पढ़ के यहाँ तक पहुंचा हूँ, ये तो कोई सोल्यूशन नहीं है। उसको इतना भी समझाया कि अगर तू पास नहीं होगा तो मैं तुमको पास भी कर दूंगा, इतना भी बोल रहा हूँ। तो कहने का क्या मतलब है कि वो पहले ही सोच ले रहा है कि हम पढ़ नहीं पाएंगे, और वो अपना एडमिशन कैंसिल करा लिया फाइनली कल। फिर बाद में बोला कि जो है कि पैसा नहीं है, हम बोले इतना कम खर्चा में कहीं नहीं होगा, पिताजी से तुम बात करो। तो पिताजी भी उसके फेवर में नहीं थे, और भी रीजन था जो भी है, कह रहा है कि वो मेरे से पूछ के नहीं किया। हम बोले कि आपका लड़का जो है कि पूछ के नहीं किया, मतलब क्या कि वो कोई गलत काम नहीं किया है। तो कहने का क्या मतलब है कि कभी कभी अगर हम सोच लें कि हम जो है कि पढ़ाई करे जा रहे हैं पता नहीं कुछ होगा कि नहीं होगा, और यही सोच के हम पढ़ाई नहीं करें तो ये नहीं होगा कुछ भी। तो कहने का क्या मतलब है कि कर्म फल पे आशा छोड़ के, कर्म फल की आशा जो है प्रभु जी पे छोड़ करके हमें अपना 100% देना चाहिए, हमें अपना हर काम पूरा दृढ़ निश्चय इसके साथ करना चाहिए। और प्रभु जी ने काफी अच्छा एग्जाम्पल दिया है ABCD, वो हमेशा हमें याद रखना चाहिए। हरे कृष्णा प्रभु जी। कर्म करना, कर्म कैसा करना चाहिए, कर्म बिना फल की चिंता किए करना चाहिए। अगर हम सोचते रहेंगे कि आज कर्म करें कल हमें परिणाम क्या मिलेगा, तो हम हर दिन यही सोचते रहेंगे आज कर्म किए कल अच्छा मिलेगा, फिर कल अच्छा मिलेगा। इस तरह से हमारा क्या होता है, टाइम भी वेस्ट होता है एक तरह से, और टाइम वेस्ट होता है तो माइंड ऐसा चीज है कि एक बार अगर उस चीज में चले गया तो वो भटकता रह जाता है, फिर भटकते भटकते थक जाता है, फिर सो जाता है, फिर अगले दिन फिर उठते हैं, फिर वही सोचते हैं कि फिर कर्म करे फल मिलेगा नहीं मिलेगा, फिर मन भटकता रहता है, फिर सो जाता है, दिमाग थक जाता है। तो ओवरऑल अगर हम फल कर्म सोचते रहते हैं तो हम अपना ही नुकसान कर रहे हैं खुद। एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल ही है, अगर हम फल की सोच की तुलना करके करते हैं तो हमारा दिमाग भटकता रहता है, और मन ऐसा चीज है जो सबसे बड़ा शत्रु है हमारा। अगर बगल हमारे शत्रु से नहीं है, हमारा शत्रु दूसरा कोई नहीं है, हमारा शत्रु खुद मन है। तो मन एक बार भटक गया तो वो भटकता रहता है, एक बार अगर सोच में चल गया तो वो दूसरे सोच में, तीसरे सोच में, चौथे सोच में वो जाते रहता है, जिससे कि उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, और कंट्रोल नहीं होगा तो वो थक जाएगा, फिर थकने के बाद फिर हो जाता है। तो इस तरह से हमें कर्म जो विष्णु भगवान जो ये जो श्लोक है जो सबसे फेमस श्लोक है गीता जी गीता का, तो उसमें ये बताया गया कि कर्म फल के कर्म सिर्फ हमें कर्म करना है, भगवान कहना है। तो आज के कितने स्टूडेंट है कि कर्म कर्म के फल की चिंता सोच के कितने लोग यहाँ काम भी करना स्टार्ट नहीं करते हैं, कितने लोग सोचते हैं कि ये हमसे होगा ही नहीं तो हम कर्म क्यों करें। तो
सबसे बड़ा डर तो उसका अनसक्सेसफुल है, जो कि हमें भगवान को छोड़ना चाहिए। माता पिता भी बहुत मतलब कोई स्टूडेंट पढ़ते हैं, माता पिता को बहुत चिंता रहता है कि मेरे बेटे इतना पढ़ रहा है, ये कर रहा है, सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा है। लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में सक्सेस जो है वो भगवान पर निर्धारित होता है। आपका कर्म ही आपको डिसाइड करता है कि आपकी सक्सेस क्या है क्या नहीं है। तो वो चीज है। और कर्म हमें ये करना चाहिए। अर्जुन इसी कृष्ण भगवान भी अर्जुन को यही समझाते हैं। और निरंतर प्रभु की कल जैसे कल मैंने पढ़ा था कि प्रभु की भक्ति करनी है, चैंटिंग करना है, तो वो करना है। और एक प्रिस्क्राइब वर्क आज हमने पढ़ा था, प्रिस्क्राइब वर्क, तो प्रिस्क्राइब वर्क के बारे में भी पढ़ा। तो उसमें चार चीज आपने बताया, बहुत अच्छा चीज है। एसोसिएशन हमें मतलब उसकी प्रेरणा कैसे लेना है, तो कर्म अच्छे करने को प्रेरणा लेने के लिए हमें सबसे वो चार चीज को फॉलो करना है। सबसे पहले एसोसिएशन बताया, जिसमें कि अच्छे अच्छे लोगों के साथ संग करना, अच्छे लोगों के संग में से ही हमें अच्छे अच्छे बुद्धि आती है, अच्छे अच्छे विचार आते हैं, भगवान की भक्ति के मिलते हैं, प्रेरणा मिलते हैं। और अच्छे बुक का अध्ययन करना चाहिए, भगवद गीता का अध्ययन करना चाहिए, चैंटिंग करना चाहिए और अच्छे डाइट को फॉलो करना चाहिए। अगर ये चार सिस्टम को फॉलो करेंगे तो हमारा मन कर्म के पीछे लगा रहेगा। तो प्रभु जी आज मेनली हम लोग ने कर्म के बारे में जाना, जिससे कि जैसे हरे कृष्ण प्रभु। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सतीश प्रभु। हरे कृष्ण धनंजय। So today we have read about the karma and how karma is important and what type of karma we should do. So aaj hum log yahi adhyayan kiye hain. Prabhupad described in details that there are three consideration, that is the prescribed duty, capricious work and the inaction. So prescribed duties, so that is the modes of the material nature are mainly attached with, and capricious work means that is without the sanction of the authority, and inaction that is the one performing one's prescribed duty, not performing one's prescribed duty. So in this verse, the first line that karmani evadhikaraste. So everyone has got this particular position, and according to his position, they doing their particular work. So in Bhagavad Gita, the caste system, that Chatur Varnam, Brahman, Kshatriya, Vaishya, and Shudra. So there are four varnas, and there are four prescribed different prescribed duties are there. So here Arjun is Kshatriya, and Lord advised him that you should do karma without consideration of the results. But in the material world, we all are bondage by materially, and without result, we do not do the karma. But we can do the karma if we have the Krishna consciousness, and hum log Krishna bhavana mrit mein jab karenge, tab without consideration result we can do our karma. To Prabhupada prescribed duties ko aur bhi three subdivision mein division kiye hai. There is the routine work, emergency work, and the desired activities. So routine work, whatever we doing daily, the reading the Bhagavad Gita and chanting the holy name of the Krishna, this is one of the routine works that we should do. And sir, given that this is most important, because we are in practicing the Krishna consciousness, or we are not the Krishna consciousness person, but we are doing the Krishna consciousness, the path of the
Krishna consciousness activities. So ABCD is more important that we all book reading Bhagavad Gita and chanting always before the class. We did the chanting, and also we should follow the diet, that is the mode of goodness. So prescribed duties are more important, but in this material world, materially we are attached. That's why sometimes, every time, each and every moment, that dualities come. That's mentioned by Atmaram Prabhu, that dualities come each and every time, what we should do and what we should not do. But if we have the Krishna consciousness, if we have we do the little bit for Krishna, that is the karma with the mode of goodness. Because the bhakti is the carried forward. In one life, we can may not be, we cannot achieve the Krishna or lotus feet of Krishna or the Golok Vrindavan. This is the carried forward process. In our earlier life, maybe we doing bhakti. That's why we in this life we are engaged in bhakti, and it will be carried forward. Our also next life we can do bhakti. So this is the accumulating result. We can achieve the Golok Vrindavan, Krishna Lok, once a time. So that is why this is the karma or karma for the Krishna. So whatever we doing, we should do for Krishna, because Krishna कहते हैं कि जत करोसि जत जुहोसि. So, जो भी करते हो, जो भी खाते हो, always offer to me. So, that's why our karma also we should dedicate to Krishna, whatever we doing. So, that's why we should have the belief that ki whatever happening with us because of Krishna, and that is good, always be good for us. Because we don't know what will happen with us in future. Because always we should believe whatever happening with us, it is good for us. And it is all about the Krishna's plan. That's why in Vaishnava song, always says that doinatmani vedana guptrutte varan avashya rukhive Krishna vishyashapalan. So if we surrender to Krishna, whatever we doing our karma, if we devoted to Krishna, so we have to believe that Krishna will protect us. So basically we read today that the karma, and always our karma we should devote it to Krishna, and Krishna also advised to Arjuna the same thing, you should do karma without consideration of the result. So with the Krishna Bhavana Amrit, always we should do karma for the Krishna. Hare Krishna, sir. Hare Krishna. Thank you, Dhananjay. Very beautiful. Okay, so thank you. Next is Abhinav. Please continue. Hare Krishna. Hare Krishna, sir. तो आज हमने बहुत ही पॉपुलर वर्स पढ़ा है भगवद गीता का, जो बहुत लोग कोट भी